चाहे लो गोवो का साउंड बार, चाहे लो जेबीएल का साउंड बार, चाहे लो सैमसंग का साउंड बार, बिल्कुल फ्री। क्या बात करो भैया, फ्री कैसे दे रहे हो? सर हमने निकाली हुई है डील। डील है ब्रांडेड टीवी के अंदर। ब्रांड का टीवी लीजिए, 55 इंची का ब्रांड का टीवी जिसकी एमआरपी है 84,000 रुपए, ऑनलाइन प्राइस है 48,000 रुपए, हम देंगे सिर्फ वो सिर्फ 30,000 रुपए के अंदर। 30,000 रुपए के अंदर? 30,000 रुपए में से टीवी नहीं देंगे, हाँ जी। साथ में चाहे गोवो का साउंड बार, चाहे जेबीएल का साउंड बार, चाहे सैमसंग साउंड बार, बिल्कुल फ्री। क्या बात है, ये तो खुद ही मेरे ख्याल से 10 से 12 सर ये 12,000 रुपए है ऑनलाइन प्राइस, 10,000 रुपए ऑनलाइन प्राइस, 10,000 रुपए ऑनलाइन प्राइस, बिल्कुल बिल्कुल फ्री। फ्री। क्या